मिलिए सवाना के सबसे एलिगेंट शिकारी से, सेक्रेटरी बर्ड से। सिर पर कलम जैसे पंख और लंबी पलकें। इसे देखकर पहली बार में ऐसा लगता है जैसे ये कोई शांत सा पक्षी है जो बस टहलने निकला है, लेकिन अपनी लंबी टांगों और ऊंचाई के कारण इसे अफ्रीका का गरुड़ कहा जाता है। ये उड़ने से ज्यादा जमीन पर पैदल चलना पसंद करता है और एक दिन में करीब 30 किलोमीटर तक गश्त लगाता है। पर जैसे ही इसे कोई जहरीला सांप दिखता है, इसका असली रूप सामने आता है। ये सांप को पकड़ता नहीं, बल्कि उसे अपनी मजबूत टांगों से किक मारता है। इसकी एक लात का वार इसके शरीर के वजन से 5 गुना ज्यादा शक्तिशाली होता है। सिर्फ 15 मिलीसेकंड, पलक झपकने से भी कम समय में ये सांप के सिर पर ऐसा सटीक प्रहार करता है कि बड़े से बड़ा कोबरा भी सेकंडों में ढेर हो जाता है। इसीलिए दुनिया इसे स्नेक किलर बर्ड के नाम से जानती है। तो अगली बार जब आप इस सुंदर और शांत दिखने वाले पक्षी को देखें तो संभल कर, क्योंकि